दोस्तों फ्रिज की गैस जो है वो लीक हो चुकी है। हम लोगों ने काफ़ी इसको ट्रेस किया कि कहीं से अगर लीक मिल जाए, लेकिन कहीं से भी लीक नहीं मिली। हम लोगों ने फिर इसको बैक साइड से ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद हम लोगों ने इसके जॉइंट्स देखे, जॉइंट्स भी जो है कहीं पर भी लीकेज नहीं थी, और लीकेज नहीं मिली तो हम लोगों ने दोनों प्लेट्स को अलग अलग से प्रेशर दिया। तो ऊपर वाली प्लेट को अलग से प्रेशर दिया तो उसका प्रेशर भी डाउन हो गया, और नीचे वाली प्लेट को अलग कर दिया। तो अब हम लोगों ने यही डिसाइड किया कि ऊपर वाली प्लेट जो है वो हम लोग नहीं डाल देंगे। नहीं डालने के बाद नीचे वाली प्लेट वहीं पर यानी कि रहने देंगे। तो जो ही हम लोग प्लेट डालेंगे इसमें, तो मैं आप लोगों को यानी कि दूसरे पार्ट में दिखाऊंगा कि कैसे यानी कि हम लोगों ने इसकी लीकेज को ट्रेस किया और बैक साइड से उसको कवर किया।